बेटा सबको प्यारा, सब बेटा ही बेटा चाहे, मुझे भार समझना मैया, क्यों मेरा कदर करा। मुझे भार समझना मैया, क्यों मेरा कदर करा। बेटा सबको प्यारा, बेटा ही बेटा चाहे, मुझे बोझ समझना मैया, तो मेरा कदर करा। लक्ष्मी माई दुर्गासी माँ मैं भी तो बन सकती हूँ, हरि भगत सिंह धम से वीरों को जन सकती हूँ। अरे भाई ताली दौड़ा बेटी भगत सिंह धम से वीरों को मैं जन सकती हूँ। दुनिया में आने देना मैं ऐसी बन सकती हूँ, जो तेरा जग में नाम करा दे। अरे मुझे तुम्हारी समझना मैया, क्यों मेरा कदर करा। तेरा सबको प्यारा, सब बेटा ही बेटा चाहे, मुझे बोझ समझना मैया, जो मेरा कदर करावे। पिताजी, हाँ बेटी, ये समाज करने लगी। सुनो पिताजी, तुझे दुनिया के रंजों गम को मैं हंस हंस कर सह लूंगी, तेरी रुखी सुखी खा के एक एक कोने में रह लूंगी। मैं विपदा सबसे लूंगी, जीवन में जो भी आए, मुझे बोझ समझना तो मेरा कदर करावे। तेरा सबको प्यारा, बेटा ही बेटा चाहे, मुझे बोझ समझना मैया, जो मेरा कदर करावे। जागो रे हिंदुओं, बेटियों को कत्ल ना करो रे, पापी ना बनो यहाँ। बेटा सबको प्यारा, सब बेटा ही बेटा चाहे, बोझ समझना पिताजी, क्यों मेरा कदर करावे। आर्य जी ने इस गीत पर 100 रुपया पुरस्कार स्वरूप प्रदान किया है। एक बार आर्य जी का जोरदार करतल ध्वनि से स्वागत हो जाए। बेटा सबको प्यारा, बेटा ही बेटा चाहे, मुझे बोझ समझना मैया, जो मेरा
बताओ पूरी। साथियों, मेरा निवेदन है मिशन आर्यवर्त यूट्यूब चैनल को आप सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, ज्यादा से ज्यादा शेयर करें और गूगल प्ले स्टोर पर उपलब्ध मिशन आर्यवर्त ऐप को जरूर डाउनलोड करें। मिशन आर्यवर्त ऐप लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, आप वहां से जाकर के